इस परिंदे को देख के आपके होश उड़ जाएंगे। ये है पानी के अंदर उड़ने वाला परिंदा डिप्पर। दुनिया की इकलौती एक्वेटिक सॉन्ग बर्ड। ये अल्लाह की बनाई एक खास मखलूक है जो अपनी पूरी जिंदगी पानी के पास बिता देती है। डिप्पर अपना घोंसला तेज झरने के पीछे बना लेती है ताकि शिकारी उनके बच्चों तक ना पहुंच सके। यह परिंदा अपना और अपने बच्चों का पेट भरने के लिए पानी के अंदर वर्म्स, इंसेक्ट और छोटी मछलियों का शिकार करती है। डिप्पर जब पानी के अंदर डाइव लगा के अपने पंखों से तैरता है तो इसे लगता है जैसे पानी के नीचे उड़ रहा हो। अल्लाह ने इसे ऐसा बनाया है कि इसके पंख हाइड्रोफोबिक होते हैं, यानी पानी इसके पंखों के ऊपर नहीं टिकता। जब वह अपने चूजों को खाना देने के लिए तेज बहते झरने को चीरकर गुजरता है तो इसे देखकर यकीन होता है कि अल्लाह ने हर मखलूक को उसके हालात के मुताबिक सहूलत दी है।